अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मानी भाई। आप देख रहे हैं मानी बाइक रिपेयरिंग। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आपकी बाइक का फ्यूल टैंक जंग लग जाए तो उसको कैसे साफ़ करते हैं। नाज़रीन, दो तरह के जंग लगते हैं फ्यूल टैंक। एक जंग वो होता है जिसके साथ कार्बोरेटर भी डैमेज हो जाता है, आपकी बाइक ओवरफ्लो करती है। एक जंग वो होता है जिसके साथ आपका फ्यूल टैंक ख़राब हो जाता है। ऐसी फ्यूल टैंक को तो आपको तब्दील कर देना चाहिए, लेकिन दोस्तों अगर आपकी बाइक के फ्यूल टैंक में जंग लगा हुआ है तो हम आपको वो जंग उतारने का तरीका बताएंगे। दोस्तों, ये नई बाइक की फ्यूल टैंक है, तो देखें इसमें कितना जंगाल लगा हुआ है। इस हार्पिक की मदद से हम इस जंगाल को उतारेंगे, उसके पेट्रोल के साथ वॉश करेंगे। आप देखते रहिए इस वीडियो। इधर जा रहे हैं ना, ऐसा है पेट्रोल आना है, इधर ज़्यादा है। देखें, यह सारा इसके अंदर से कचरा निकला है, टैंकी के अंदर से सारा कचरा निकल रहा है। ये देखिए, अभी इसके अंदर पेट्रोल के साथ इसको वॉश करेंगे और मज़ीद साफ़ हो जाएगी। दोस्तों देखो कितनी साफ़ हो गई है, बिल्कुल साफ़ हो गई है अंदर से। नीचे से नीचे वाली साफ़ हो गई है, ये वाली जो नज़र नहीं आ रही ना, सारा तेज़ाब इसके नीचे चला गया। ये भी सारी साफ़ हो गई है, इस तरफ से भी हो गई है और इस तरफ से भी साफ़ हो गई है। ये देखें, आपको निकाल के दिखा रहे हैं। ये देखें, सारा कचरा बाहर आ रहा है। ये देखें दोस्तों, इसके हम अंदर अब हम पेट्रोल डालेंगे और मज़ीद साफ़ करने के लिए। टैंकी बिल्कुल साफ़ हो गई अंदर से। ये देखें, ये इसके अंदर लोहे के डॉट्स हैं जो नज़र आ रहे हैं, वरना टैंकी का लोहा बिल्कुल, इसकी चद्दर बिल्कुल साफ़ हो चुकी है। ये देखें, बिल्कुल साफ़ है ये दोस्तों। ये देखें, अंदर से बिल्कुल साफ़ है। ये देखें, सारा काला पेट्रोल निकल रहा है। ये देखें, अंदर से टैंकी बिल्कुल साफ़ हो चुकी है। ये थोड़ी सी जो मैल रह गई थी वो भी निकल गई है। ये दोस्तों देखें, बिल्कुल टैंकी साफ़ हो गई है। ये देखें, बिल्कुल साफ़ हो गई टैंकी।